अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको खुश्क खांसी के लिए मुलट्ठी का कहवा बनाने का तरीका बताएँगे। आजकल खुश्क मौसम में खुश्क खांसी पसलियों के लिए बहुत नुकसानदेह होती है। तो मुलट्ठी का कहवा बनाने के लिए हमें चाहिए पानी 1 गिलास, मुलट्ठी 1.5 इंच का पीस, देसी घी 1 चम्मच, चीनी 1 चम्मच। सबसे पहले हम सॉसपैन में देसी घी डालकर इसको हल्का-सा गरम करेंगे। देसी घी गरम करने के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। अब इसमें मुलट्ठी और चीनी डालकर इसको अच्छी तरह हिलाएँगे। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसको ढाँप कर इतनी देर पकाएँगे कि पानी 1 कप रह जाए। लट्ठी को आप अच्छी तरह चेक करने के बाद धोकर इस्तेमाल करें। सुराख वाला पीस हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। लट्ठी का कहवा बिल्कुल तैयार है। इसको आप सुबह-शाम 3 दिन तक इस्तेमाल करें। सबसे बेस्ट कि आप इसको चाय की तरह गरम-गरम पिएँ। ये कहवा नज़ले, ज़ुकाम, गले खराब के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। हर मौसम में अपना ख्याल रखिए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाज़मी प्रेस कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।